जब खांसी लगती है तो डॉक्टर को दिखाना कब जरूरी होता है वो देखें। जिस वक्त आपकी खांसी 2 से 3 हफ्तों से ज्यादा समय तक वैसे ही रहती है, उस वक्त डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है। उसी तरह आपके खांसी में से पीला या फिर हरे रंग का बलगम निकले उस वक्त, या फिर जब खांसी में से खून निकले उस वक्त समय जाया न करते अपने डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है। इसलिए वक्त पे ख्याल रहे और सुरक्षित रहे।